पीछे हट पीछे हट अंसर भाई बाइक का जो है आपसे हमेशा काम करवाने आता हूँ मैं, आपको ये तो पता है। तो इसकी ना चेक कर, अभी से कहना चेक करें और अगली ब्रेक में इसकी चेक कर लें। जी मुकम्मल पूरा ट्राई लगा आना चाबी होना, चाबी जाके चाबी लेंगे। टूर पे गए इस बार? मैं जा रहा हूँ टूर पे। कहाँ पे? बीच में जा रहे हैं नीलम वैली कॉम्बर्ट तक। अच्छा अच्छा अच्छा। देखिए अब क्या सीन है। तो बढ़िया 5 मिनट रॉक्स करने का रहता है। जो बाइक पे स्टार्ट करना चाहता है उसे सबसे पहले क्या क्या चीज़ें ध्यान में रखनी चाहिए एहतियात के लिहाज से? सेफ्टी गैजेट्स। अच्छा, उसमें सबसे मेजर क्या क्या चीज़ें आती हैं? मेजर आपकी सेफ्टी जैकेट पूरी होनी चाहिए। अगर सेफ्टी जैकेट आप नहीं ले रहे तो फिर आपके एल्बो नीज और लॉन्ग शूज़ होने चाहिए आपके पास। अच्छा अच्छा, ये मेजर चीज़ है। मेजर हेलमेट तो जो है ना ये 1000-2000 वाला नहीं, रोड प्रूफ हेलमेट चाहिए आपको अच्छा, बेहतरीन किस्म का। ठीक ठीक ठीक। मिनिमम 12,000 से पूरी मिलती है। आप जो बाइक यूज़ कर रहे हैं उसे कितनी देर हो गई है? ये मेरी को चौथी बाइक है ये जो मैं यूज़ कर अच्छा माशाल्लाह। और कौन कौन सी बाइक यूज़ की हुई आपने कंपनी वाइज? अच्छा बाइक यूज़। सीबी अच्छा। जीएस, ये तो- तीसरी जीएस है। कंपैरिजन कैसे करते हैं किस? जो है ना जिस तरह नारायण वगैरह में जाते हैं आप रामसर की तरफ जा रहे होती है, रास्ते में चश्मे आते हैं तो वहाँ पे जो है ना वो वाटर रिपेलेंट होते हैं कवर, ठीक है, वो भी इतने पहले पड़ते हैं अच्छा अच्छा ताकि आपके जो शूज़ होते हैं ना, जिस तरह भाई कह रहे हैं कि आप लॉन्ग शूज़, सब कुछ शूज़ होते हैं जो कि वाटर प्रूफ होते हैं। वाटर रेजिस्टेंट होते हैं, वो भी वाटर प्रूफ नहीं होते। मिनिमम वो उनका लिमिट होता है कि 15 मिनट आप पानी में रखेंगे तो उसके अंदर पानी नहीं जाता। अगर वो ना हो, वो जोकर वगैरह फिर आपको वो जरूरी है। अगर वो ना हो और आपने वहाँ से गुजरना है, क्योंकि वहाँ पे तो चश्मे इस तरह नीचे गिर रहे होते हैं ना, तो वहाँ पे आपको उतनी देर के लिए ये भी करने पड़ते हैं। लेकिन मसला ये है ना, बाइकर के लिए थोड़ा इशू है, वो रोकेगा फिर वो निकालेगा, फिर वो पहले वो जो बाइकर होता है ना वो मतलब मेजर मैंने लास्ट टाइम खुद गया हूँ ना, मैंने तो पहने हुए थे बिल्कुल 5 साल से। बिल्कुल ठीक है, लेकिन मोस्टली जो बाइकर है ना वो नहीं ब्रेक। हाँ मेजर चीज़ों में देखा जाए तो वहाँ पे ज़्यादा लोग ये हमारी बाइक आ गई है जी। अब इसका टेस्टर होगा, अब इसकी बीमारियाँ पता लगेंगी कि क्या क्या। जा रहे टूर में कि नहीं आप? नहीं मैं नहीं जा रहा, मेरा हाँ सच बन रहा है, लेकिन ज़रा ये देसी छोटे छोटे इलाकों में होते हुए दोस्तों से मिलते हुए। जा रहे हैं। अच्छा कद्दू का कितना? मैं लास्ट टाइम गया हूँ अभी, तो पंचमीर ये कि बड़ा सुकून है। ये किस साइड पे आता है? यार ये आता है कश्मीर अच्छा, अच्छा। से ना बिल्कुल स्टार्ट पे। स्टार्ट में 5 मिनट। इधर जाने का बजट कितना लगता होगा? ये ना सिर्फ पेट्रोल ही है। अच्छा। अगर आप इस्लामाबाद से जाए, मैं इस्लामाबाद से गया था क्योंकि मैं इस्लामाबाद रह रहा था, हाँ। तो 2500 में आराम से आता। अच्छा अच्छा बल्कि ये भी ज़्यादा ही मेरे बता दी, तकरीबन 2000 रुपये का पेट्रोल है, ज़बरदस्त। बड़े आराम से आ गए। बहुत सारा जंगल में से ही जाता है, बड़ा प्यारा जंगल है। इस बाइक को एवरेज वाइज कैसा लेते हो? इस बाइक को एवरेज वाइज अच्छी है। YBR की कहते हैं अगली ब्रेक अच्छी होती है, इसकी पिछली शायद। ये मुझे इतना आइडिया अच्छा अच्छा हाँ। उसका क्या होता है? हाँ अच्छा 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 अच्छा। उसका ना अक्सर लोग कहते हैं कि जितनी बड़ी वो इंजन उसका छोटा लगाया हुआ है, जितनी बड़ी वो बाइक वजूद बनाया हुआ है ना YBR का, है ना, कहते बॉडी उसकी बड़ी कर दी है। बॉडी 150 तक होनी चाहिए थी वो, जो उसकी YBR G का जो है ना, जो बॉडी और उसका स्टाइल है। जामा की ना 150 आई हुई है, उसकी शेप भी हो रहा है, वो पाकिस्तान में लॉन्च नहीं हुई। अच्छा अच्छा इंडिया में अच्छा, launch वो जिसके आगे रेडिएंट लगा हुआ है, हाँ वो बड़ी कमाल है, उसका लॉन्च नहीं हुई। वो मैंने देखी थी तस्वीरों में।
पर्सनल बिलीव ये है कि जो बाइक आपके पास है ना, जिस पे आपने टूर करने जाना है, उसको ज़्यादा उसको देखो, उसकी मेंटेनेंस ठीक है, और टूर के हिसाब से उसको एडजस्ट करो, बजाय कि उस बहस में पड़ा रहे कि कौन सी बाइक बेहतर, कौन सी बाइक बेहतर है। और मेरे ख्याल से ये स्कूटी करने वाले तो मैंने देखा 70 पे भी ऑल्टर करवा गए और 1 to 5 पे भी बड़े 1 to 5 वालों को भी। वो फिर आगे जाके तंगी होते हैं। अब हाँ। शॉप पे मैंने देखा वो 1 to 5 को इस तरह पकड़ के लोग जो है वो धकेलते हुए जा रहे होते हैं। अच्छा अच्छा तो अच्छा। इस तरह में टूर का मजा थोड़ी आता है हाँ। कि आपको जो है एक चीज़ आपका जो रिलायबिलिटी फैक्टर है, अगर वो खत्म हो जाए फिर आपका नहीं है। ये छोटू भाई ये हमारी बाइक को चेक कर रहे हैं इतना तरीके से। ये कुछ ना कुछ गाने में शक्ल भी आपको ब्रेक की दिखाएंगे कि क्या कंडीशन रहेगी और कुछ पता चलेगा। थोड़ा सा व्यू दिखाते हैं आप। दूसरा नाम है अपना होगा। चलें जी बाकी आपको दिखाते हैं बाद में। अच्छा अंसर भाई, दिन में आप निकलो ना कुछ डिफरेंट बिजनेसेस के मतलब लोगों से मिलो, तो कुछ लोग ये होते हैं जो खुश मिजाजी से हर काम को कर रहे होते हैं, आप उनमें से एक हैं। तो इसका क्या राज है, लोग क्यों ऐसे मूड उड़ा होता है उनका और क्यों मायूस ही मायूस नजर आते हैं। देखिए लेकिन पहली बात ये देखते नहीं वाली। बना है। हाँ मायूसी के ठीक नाम। है। और जो दूर होने की बात है ये तो नहीं होना चाहिए, क्योंकि जो कुछ भी होता है सब रब की तरफ से है। ठीक है, अगर रिस्क आपके पास जैसे मैं एक चीज़ एंटर करूँ जी, आप वो भाई देख रहे हैं दोस्तों, ये भाई इस टाइम दूसरे दोस्त को लेक्चर दे रहे हैं और फिर मायूस कर रहे हैं। अच्छा बरल मैं कह रहा था जो खुशी ना वो तो गुनाह है। ठीक जी, है, बिल्कुल। रिस्क है वो रब की ज़ात ने आपका लिख दिया गया हुआ है, आपका इतना रिस्क है, तो उस पर आपको खुश होना चाहिए कि यार जो मुझे मिल गया उसका शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। हम कई हज़ार करोड़ लोगों से दर्जे अच्छे हैं। जो तरबियत में चीज़ है ना, तो ये सब अल्लाह की देन है। आप देखिए, आप आते हैं, आपसे अच्छी गुफ्तगू होती है, कई इस तरह कस्टमर आते हैं, बड़ी अच्छी गुफ्तगू होती है, हालांकि पूरा दिन यहाँ पे बैठ के जाते हैं, चाहे उनकी बाइक का काम हो ना हो, तो ये मतलब ये सिर्फ गपशप लगाने आते ये हैं। अल्लाह ने वैसे ही एक दी हुई है ना चीज़। ऐसे ही ये आपकी बाइक का स्प्रिंग ये बीमार इसने गाने डाला हुआ था इसने सारा वो ब्रेक दिखाएं। बनाया हुआ था, इसने सारा वो बनाया हुआ था ब्रेक। और इसकी वजह से मैं एक भाई ने मुझे कहा कि तुमने ब्रेकें क्या की हैं। मैंने कहा यार को पता नहीं अचानक हुआ है, मान क्यों नहीं रहे कि ब्रेकें अचानक कैसे ख़राब होती हैं। चलो जी।